दोस्तों, पाकिस्तान का भारत के खिलाफ एक और कोशिश फेल हो गया है। जी हाँ, आप सबको पता है कि 9 मार्च 2022 में भारत का एक ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर हो गया था और वो पाकिस्तान का मियां चानू इलाके में जाके गिरा था, जिसके बाद से ही भारत के खिलाफ पाकिस्तान ने काफी ज्यादा शोर मचाया और पाकिस्तान इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के पास भी पहुंच गया। जी हाँ, ताकि भारत के ऊपर और ज्यादा प्रेशर बनाया जा सके, लेकिन ये कोशिश पूरी तरीके से नाकाम हो गया और IAEA ने बता दिया है कि ये मिसाइल बस एक्सीडेंटली फायर हुआ था, इसके पीछे कोई भी भारत का इंटेंशन नहीं था। आने वाले दिनों में IAEA चाहता है कि भारत और ज्यादा यूरेनियम कलेक्ट करे ताकि भारत में न्यूक्लियर रिएक्टर बन सके। दोस्तों, ये जो मिसाइल पाकिस्तान में जाके गिरा था, इससे पता चलता है कि पाकिस्तान का मिसाइल डिफेंस सिस्टम कितना ज्यादा कमजोर है।